Send me the snippets, yeah. Yeah. All right. Ready, rolling? Yeah, roll. Very, Suman as an amazing stylist, his fashion sense has been at par with, you know, the best of designers now. And yeah. Now, Suman, as a director, what do you have to say? I think what a director needs, mere hisab se, is the eye of all the good things, eye of everything that is interesting on the screen, whether it's costume or doing a recce of a location, or even capturing the frames and capturing the beauty is because the medium that we work on, it's predominantly on two senses, which is the audio senses and the visual senses, and as a director's job to create an experience that is very appealing to the audience is what Suman has expertise in, you know, creating great costumes to now capturing frames that are very, very visually appealing, and choosing something to do with his more creativity a little bit more is very exciting. So I'm very happy for Suman, and another reason I have for the video to be here is my friend Vipin, who is the lead actor in the music video. So yeah, all great things. Music videos are just, I feel they have a story to say in 3.5-4 minutes at the max, and it's just, as I said, you know, there are so many ways to put a story ahead, and Suman has done this with his visual senses. Like I've seen the cinematography is great, and the story that comes off in the video is nice. So I would say, don't like not intellectualize so much, but just enjoy the song, enjoy the feel of the song, and enjoy the beautiful scenes that he has captured. So yeah. Thank you so much. Sir. Cheers. Amen. Any kind of content which is made dil se, वो दिल को छूता है, एंड ऑल माई बेस्ट विशेज टू द एंटायर टीम सुमन, एंड आई एम हियर फॉर विपिन, इज अ डियर फ्रेंड, तो उसको शुभकामनाएं देने आया हूँ. और ऐसे ही सबके गाने, सबकी पिक्चरें, सबका कॉन्टेंट चलता रहे. थैंक यू. Hi. What would you like to say? This is such a beautiful song. It's like the love at first sight kind of with this song. And Rashik is an amazing composer, and Raja is a brother. So, and this is my first association with Vipin and Suman. Suman is a very long-term friend. So it's pleasure. It's like I'm looking forward to many more in future. Would you like to sing your line song? Just came out from viral. So yeah, गले की हालत बहुत खराब है, बट ठीक है. राशिक द मैन. ब्लू ब्लू विद द ब्लैक. यस, ब्लू विल फिल विद द ब्लैक. वेरी ओल्ड फ्रेंड, थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी ऑन बोर्ड. थैंक यू. या थैंक यू सो मच. कॉम्बिनेशन विद विपिन. विपिन इज देयर. Hero? Should call Preet also. Preet, come. Vipin and Preet. Vipin and Preet. You answer this poster. You have to read. You have to read it. Hi. Come this side. Really? Which color will fit it? Yeah, I don't know. Yeah. This okay. Is perfect. Okay. Come. This is perfect. Okay. Let's do it. Please, Kega. Kega, you can sing a song. Khamoshiyan lafz banke, teri shararaton se chalke, sohbat mein teri meri aadatein dhal gayi, ki teri main तेरा ही दीवाना.
म्यूज़िक को पहचानते हैं. इस कम अप विद ब्यूटीफुल मेलोडी जिन्होंने बहुत खूबी से गुहा साहब ने निभाया है. तो कंग्रेचुलेशन टू द एंटायर टीम. एंड हाल ही में ये हम लोग मिले थे मेरे एक म्यूजिक लॉन्च में भी. सो आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट यू ऑल टू एंजॉय दैट सॉन्ग एज वेल. बट आज का दिन आज का जो रात है वो इनका है. सो आई लाइक टू कंग्रेचुलेट माई फ्रेंड. तेरा मैं दीवाना दीवाना हो गया. तेरा मैं दीवाना दीवाना हो गया. थैंक यू थैंक यू थैंक यू. हेलो मैंने ट्रेलर देखा था जो आता है ना वो देखा था. मुझे बहुत अच्छा लगा. पहाड़ियों में जाके मेरे दोस्त ने शूट किया है और सुमन से तो मेरा पहले का नाता है क्योंकि सुमन के साथ मैंने एक म्यूजिक वीडियो किया था. दो डायरेक्टर मैंने वर्न किया था. तो मतलब लाइक अभी मतलब लाइक मुझे बहुत अच्छा लगता है कि मतलब मैं अपने दोस्तों के साथ खड़ी हुई हूँ हमेशा और हमेशा ही रहूँगी. चाहे वो पुराने दोस्त हों चाहे नए दोस्त हों. थोड़ा लेट हो गया क्योंकि पूजा कर रही थी मैं. फास्ट खोलने का तुरंत मैं आई हूँ. और ऑल द बेस्ट. और ट्रेलर तो बहुत अच्छा था. अभी मैं जस्ट आई हूँ तो मैं अभी पूरा सॉन्ग भी देखने वाली हूँ. तो मैं चाहती हूँ आप सभी लोगों को कि विपिन का और प्रीत का और डायरेक्टर बाय सुमन उनका जो गाना है कौन क्या नाम है गाने का. तेरा मैं दीवाना. तेरा मैं दीवाना. तो आप लोग देखिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और लाइक करिए. थैंक यू. अभी क्या चल रहा है. बस अभी तो चल रहा है. बस आने का वेट कर रही हूँ मैं. Lot of things coming. हाँ, तो काफी चीजें आने वाली हैं. और मैं मुझे ऐसा इंट्यूशन आ रही है कि मेरा 2024-2023 से भी डबल होगा. तो मैं बस अपने लिए और आप सब लोगों के लिए अपने दोस्तों के लिए बस विश करती हूँ 2024 सबके लिए बहुत अच्छा हो. और आप सभी लोगों को एडवांस में हैप्पी न्यू ईयर. देखो पता क्या है कलर्स के लिए और बिग बॉस के लिए मैं हमेशा से खड़ी हूँ. और क्योंकि आज जो कुछ भी हूँ मैं कलर्स के बदौलत हूँ बिग बॉस के बदौलत हूँ. शायद मैं बिग बॉस में अपना इतना अच्छा नहीं कर पाती तो शायद लोग मुझे जानते नहीं. आज मैं चाहे चंडीगढ़ हो या दिल्ली हो कहीं भी जाती हूँ सब लोग मुझे जानते हैं. मेरे काम को बहुत अच्छा उन्होंने सराहा है चाहे वो बिग बॉस में हो चाहे खतरों के खिलाड़ी में हो. तो ऑफ कोर्स मैं उनके साथ हमेशा खड़ी हुई हूँ. बिग बॉस मुझे जब भी बुलाएंगे मैं उन मतलब तब तब हाजिर हो जाऊँगी. कितना बड़ा एक्सपोजर मिला आपका बिग बॉस में आने के बाद. बहुत ज़्यादा सीरियस मेरी लाइफ चेंज हो गई. मैंने ना सोचा नहीं था कभी ऐसा. मतलब ऐसा इमेजिनेशन तो चीज़ें होती रहती हैं कि हाँ एक दिन मैं भी ऐसा करूँगी ये करूँगी आऊँगी मीडिया ऐसे खड़ी रहेगी इंटरव्यू लेगी और मैं इंटरव्यू लूँगी वो इंटरव्यू दूँगी सॉरी. तो मतलब वो सपना आज हाँ थोड़ा सा फंबल का प्रॉब्लम है मुझे. तो आज वो सपना पूरा हुआ कि और अब तो मीडिया मेरे मतलब लाइक मीडिया और मेरा ताल्लुक तो ऐसा दोस्ती वाला हो चुका है. इतना अच्छा दोस्ती वाला हो चुका है कि मतलब यहाँ पे जितने भी लोग हो आप सब लोग नो दोस्त बन चुके हो. तो मतलब मुझे बहुत बहुत अच्छी फील होता है. बहुत अच्छा फील होता है. अच्छा पूरे बाल वाला मैंने सच में
नहीं वो हिंदी बोलते हैं तो अच्छा लगता है मैंने हाँ प्रोमो देखा हिंदी बोलते हैं ना वो वो है कहाँ से ये नहीं पता मुझे कोरियन है मैम अच्छा कोरियन है तभी उनकी स्किन बहुत अच्छी है अजरा जी अगर गाने की टाइटल की बात करूँ तेरा मैं दीवाना तो रियल लाइफ में आप किसके दीवाने मैं अभी तो सच में लाइफ में कोई आया नहीं है उसी के लिए मैं 16 सोमवार के व्रत रख रही हूँ तो जिस दिन कोई आएगा तो पक्का मैं आप लोगों को बताऊंगी अभी तो पांचवा है आज तो हाँ अभी पांचवा है देखो सभी लोग अच्छा खेल रहे हैं मतलब मैं इतना प्रॉपर फॉलो नहीं कर पा रही हूँ बट मुझे अंकिता जी बहुत अच्छी लगती हैं जो रियल खेल रहा है मेरे लिए क्या होता है फॉलोअर्स मैटर नहीं करता कि क्योंकि बाहर से फॉलोअर्स लेके आ जाते हैं और वो जीत जाते हैं मेरे को वो मैटर नहीं करता मुझे वो मैटर करता है कि बिग बॉस में सबसे ज़्यादा प्रोमो किस चीज़ पे कटे हैं किसके ऊपर कटे हैं तो जिसके ऊपर सबसे ज़्यादा प्रोमो कटते हैं मेरे लिए वो विनर होता है और जो रियल खेलता है मेरे लिए वो विनर होता है तो अभी जो मुझे लगता है ऐश्वर्या अंकिता ये दोनों मेरी फेवरेट है और मैं चाहती हूँ इन दोनों में से कोई एक ही विनर बने आखिरी सवाल खतरों के खिलाड़ी हारने के बाद क्या बदलाव आया लाइफ में बहुत ज़्यादा बदलाव आया है लोगों ने मेरे स्टंट बहुत पसंद किए और कभी भी मैं जैसे जाती हूँ तो सब लोग बोलते हैं कि अर्चना आपने बहुत अच्छे स्टंट किए हैं बस वो लास्ट में थोड़ा सा फूड पॉइजन हो गया था तो मैं लास्ट स्टंट नहीं कर पाई उसका अफसोस मुझे ज़िंदगी भर रहेगा बट इट्स ओके जहाँ तक पहुँची मैं बहुत बहुत खुश हूँ और मुझे बहुत अच्छा लगता है अभी नेक्स्ट प्रोजेक्ट का इंतज़ार है कि कब जल्दी जल्दी आए थैंक यू सो मच आप सभी लोगों का सब कुछ सही चल रहा है गाइस प्लीज तेरे नाम क्या था तेरा मैं दीवाना तेरा मैं दीवाना को प्लीज देखना ये तेरे नाम दिखवा दी यार सोलो मैं सोलो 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 अच्छा मैं अच्छा सोलो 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 ये से ये से इधर से ये से समझ रही साहब अच्छा ये सही है अरे इधर यहां पर सर यहां पे नहीं हुआ नहीं अरे रुक जा भाई तेंदुआ या